Okay, we look at this one, A1, from exercise 7.3. There are two identical cards, A and B. Card A has 5x6 parts and card B has 6x9 parts of it, loaded with cartons. Which card is heavier if the weight of all the curtains are equal? You have to compare here both the factors. Yani kya karna hai aapko? Jo dono factors hai inko compare karna, then after you can say which card is heavier. Okay? Yes sir. Yes sir. Yahan pe write karenge loaded part of card A. Loaded part of card A with curtain is equal to five by six statement में given है. Then after same as loaded part of card B. Card by 9. With curtain. यहाँ पे कितना given है बेटा? इसके लिए statement given है 6x9 part. Sir, 6x9. Now say, this is heavier. Card A or card B? Which is heavier? Card A or card B? For this, you have to compare both the factors. Okay? 5x6. यहाँ पे write कर सकते हैं to find which card is heavier. We have to compare both the factors. Okay? यानी आपको ये जानने के लिए कि दोनों कार्ड में से कौन सा हैवियर कार्ड है, तो इसके लिए आपको दोनों फैक्टर्स को कंपेयर करना होगा जो गिवन है यहाँ पे. ऑन कंपेयरिंग वी कैन से यानी कंपेयर करके हम कर सकते हैं. देखिए यहाँ पे 5x6 ये आपका कार्ड ए का लोडेड पार्ट है और 6x9 कार्ड बी का लोडेड पार्ट है. ओके, यहाँ से कंपेयर करने पे हम कर सकते हैं 45 यहाँ पे आएगा, मल्टीप्लाई करने पे 9 5 45 और यहाँ पे 6 6 36. Which card is heavier? Card A. कौन सा कार्ड आएगा? Card A is heavier than card B. Okay. On comparing, yes, sir. Card A is heavier than card B. Yeah, thank you. The answer will be card A is heavier than card B. Okay. So, are you in a bar? Yes, sir. Yes, sir. Now, next point is point number A2. इसमें यही तो करना था. दोनों के loaded part यहाँ पे given थे, दोनों cards के उनको compare करना था कि कुछ card is heavier than other. यानी तो यहाँ पे कंपेयर करके हम कह सकते हैं सर कार्ड ए इज हैवियर देन कार्ड बी. कंपैरिजन का जो वे होता है यही तो होता है, या तो लाइक फैक्टर्स के फॉर्म में कन्वर्ट किया जाए या क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड का यूज करते हैं टू कंपेयर द मोर देन टू और मोर देन टू फैक्टर्स. ओके, यहाँ पे 9 5 45 है और 6 6 36. दोनों राइट करके हम चेक करते हैं, यहाँ 45 देखते हैं ग्रेटर है देन 36. So we can say 5x6 is greater than 6x9. Okay, it means card A is heavier than card B. यहाँ पे write कर सकते हैं 5x6 is greater than 6x9
So card A is heavier than card B. Now point number A2. नेक्स्ट पॉइंट की बात आती है पॉइंट नंबर ए टू की. पॉइंट नंबर ए टू, तरुण स्कोर 7 out of 10 पॉइंट इन अ गेम. मीना स्कोर 8 out of 12 पॉइंट इन अदर गेम. हू स्कोर क्रिकेट? यहां पे राइट करेंगे इफ तरुण स्कोर इस तरुण स्कोर 7 out of 10 out of 10 points. Then and Dusha and Meena scored 8 out of 12 points and Meena scored 8 out of 12 points. Then fraction of Tarun's score. Fraction of Tarun's score. यानी तरुण के स्कोर का फ्रैक्शन राइट करते हैं. तो इसके लिए क्या करेंगे? टोटल जो टोटल पॉइंट है वो डिनोमिनेटर में सेट करते हैं और जो उसका गेन पॉइंट है उसको न्यूमरेटर में सेट करेंगे. तो इसके देन वी विल फाइंड द फ्रैक्शन ऑफ तरुण स्कोर. ओके? यस सर. यानी फ्रैक्शन ऑफ तरुण स्कोर फाइंड करने के लिए क्या करना है? सबसे पहले जो इसका गेन स्कोर है यानी कितना इसने पाया है टोटल में 7. यहाँ पे 7 इसका गेन स्कोर है और टोटल पॉइंट कितने इसमें 10. तो इसका फ्रैक्शन क्या हो जाएगा? 7/10. Then fraction of Tarun's score is equal to 7/10. Now, Meena. Sir, Meena ka hoga 8/12. Same as fraction of Meena's score is equal to 8/12. Because इसका 8 points इसने gain किया है out of 12 points. यानी total 12 points से उसने से 8 point gain किया तो इसका factor हो जाएगा 8/12. Now you have to compare both the factors. अब क्या करना है? दोनों factors को compare करना है. Then we can say which score is more. Sorry. हमें क्या find करना है? Whose score is greater? यही तो. तो किसका greater है इसलिए हमें इसको compare करना होगा. On comparing, अब क्या करेंगे? On comparing, यानी दोनों factors को compare करते हैं. Compare करने पर देखते हैं 7/10 यहाँ पे है और second fraction आपका है 8/12. दोनों factors को compare कर लेते हैं. 12 7 जा 84 and 10 8 जा 80. Which one is greater? 80 or 80? Sir, 84 or 80? 84 is greater than 80, okay? Sir, 84. Sir, 84 is greater
बेटा इट मींस 7/10 इज ग्रेटर, 7/10 मींस फ्रैक्शन ऑफ करंट स्कोर इज ग्रेटर, सो हूज स्कोर इज ग्रेटर, सो सर तरुण, यस तरुण स्कोर इज ग्रेटर, तरुण स्कोर इज ग्रेटर, ओके बात समझ में आ रही है ना आप लोगों को? सेम एज यस सर, यस सर, यस सर, यस बेटा, इसमें तरुण के स्कोर की बात किया था 7/10 पॉइंट था उसका, एंड मीना का स्कोर 8/12 पॉइंट, देन फ्रैक्शन ऑफ तरुण का स्कोर इक्वल टू 7/10 एंड फ्रैक्शन ऑफ मीना का स्कोर इक्वल टू 8/12. नाउ ऑन कंपेयरिंग, हम कंपेयरिंग करके कंपेयर करके कह सकते हैं 7/10 इज ग्रेटर देन 8/12, सो तरुण का स्कोर इज ग्रेटर 7/10 is greater than 8/12, so we can say Tarun's score is greater, okay? Now next point. बात करते हैं पॉइंट नंबर 8 की, शीतल हैज अ रेड एंड ब्लू डेकोरेटिव रिबन, द लेंथ ऑफ रेड रिबन इज 2 होल 4/5 मीटर एंड दैट ऑफ द ब्लू रिबन इज 3 होल 1/6 मीटर, व्हिच रिबन इज लॉन्गर, सेम कॉन्सेप्ट है, यहाँ भी आपको कंपेयर ही करना है, दोनों ही फैक्टर्स की जो वैल्यूज है उनको कंपेयर करना है, ओके? यस सर, राइट करेंगे, द लेंथ ऑफ जो स्टेटमेंट है उसका यूज करते हैं, द लेंथ ऑफ रेड रिबन, रेड रिबन, ओके इक्वल टू कितना हो जाएगा बेटा, यहाँ पे गिवन है 2 होल 4/5 मीटर, 2 होल 4/5 मीटर, same as the length of blue ribbon, length of blue ribbon, equal to यहाँ पे 3 hole something है, one by six. अब इन्होंने आस्क किया है व्हिच रिबन इज लॉन्गर, ब्लू और ग्रीन, ब्लू और रेड, सॉरी यहाँ पे आप होल वैल्यू के अकॉर्डिंग कंपेयर करके कह सकते हैं सर, ब्लू रिबन की होल वैल्यू 3 है जबकि रेड रिबन की जो होल वैल्यू है 2 ही है, तो आप जानते हो होल वैल्यू जानते हैं अदर होल वैल्यू, सॉरी यहाँ पे होल वैल्यू कंपेयर करके कह सकते हैं कि होल वैल्यू ग्रेटर है इसकी ब्लू रिबन की, तो इसकी फ्रैक्शन वैल्यू को कंपेयर करने की कोई आवश्यकता ही नहीं है, ओके, बिकॉज इसकी होल वैल्यू ही ग्रेटर है और होल वैल्यू जो होता है फ्रैक्शन से ऑलवेज ग्रेटर होता है, ओके, इसी फ्रैक्शन से क्या होगा, यस सर, ग्रेटर, बिकॉज फ्रैक्शन क्या होता है पार्ट ऑफ होल होता है, वो होल का ही तो पार्ट होता है, तो पार्ट जो होगा वो होल से लेस ही होगा, ठीक है, अब बात आती है तो 3 होल 1/6 नहीं तो आप उसको इम्प्रॉपर में कन्वर्ट कर लो, अगर आपको डायरेक्ट नहीं समझ में आता जैसे यहाँ मतलब ये मिक्स से इम्प्रॉपर में कन्वर्ट कर लेते हैं, यहाँ 5 × 10 एंड 4 × 14 डिवाइड बाई 5 हो गया, ये आपका मीटर, सेम एज 6 × 18 = 19 बाई 6 मीटर, मेरी बात सुनिए आप लोग,
आप कंपेयर तो कर सकते हो ना, आप यहाँ राइट करेंगे ऑन कंपेयरिंग बोथ द फ्रैक्शंस, यानी कंपेयर करने पे हम देख सकते हैं. यहाँ पे कह सकते हैं कंपेयर करके 14/5 एंड 19/6, 14 6 19 5 कितना होता है, 14 6 कितना होता है 84 होता है, और 19 5 कितना होता है 95 होता है. तो आप जानते हो 95 इज ऑलवेज ग्रेटर देन 84, तो आपका इट मींस 14/5 is less than 19/6. यानी 14/5 है, 19/6 से less है, so the length of red ribbon, sorry, the length of blue ribbon, not red ribbon, the length of blue ribbon is longer. So we can say the length of blue ribbon. Is longer. Okay. The length of blue ribbon is longer. Today, ये point clear है ना आप लोगों को? आपको जो point है, yes sir. किसी को doubt तो नहीं है? Yes sir. Okay. Now next one is point number A4. You look at this. इसकी बात कर रहे हैं. इन्होंने कहा पूजा, इसमें भी वही सेम कॉन्सेप्ट, आपको कंपेयर ही करना है फैक्टर्स को, बट देखते कैसे करना है. पूजा रीड 1/9 ऑफ अ बुक ऑन वेंसडे, 2/3 ऑफ द बुक ऑन थर्सडे एंड 2/9 of the book on Friday. Arrange the days in ascending order of the numbers of pages read by Pooja on each day. Okay. इसको ascending order में ये दें क्या करना है? Arrange करना. Okay. Point number A4. Then Pooja reads 1/9 of a book on Wednesday. Pooja, यहाँ पे write करेंगे Pooja read the part of book, read the part of book on Wednesday. On Wednesday. Is equal to आप लोग बोलते रहिए बेटा, यहाँ पे फैक्टर क्या गिवन है. पूजा रीड द पार्ट ऑफ बुक ऑन वेंसडे इज इक्वल टू 1/9. सब वेडनेसडे से 2/3. नो सर, सब 1/9. ओके. And same as Pooja reads on Thursday, two by three part. So two by three. Same as
Yes, sir. On Friday. On Friday की बात कर रहे हैं. On Friday. Is equal to कितना? Two by nine. ये तो हो गया. The part of book on Wednesday is equal to 1/9. Same as on Tuesday is equal to 2/3 and on Friday is equal to 2/9. ये तो अलग-अलग parts book की read करती हूँ. अब क्या करना? You have to arrange them in ascending order. Means इनको ascending order में arrange करना है. तो कैसे करते हैं? इसके लिए आपको like fractions के form में convert करना होगा. Like fractions हम देख सकते हैं यहाँ पे denominator. इसका 9 है, यहाँ पे 3 है, यहाँ पे 9 है. इसका मतलब 9 एंड 3 का एलसीएम फाइंड करना होगा. इसका 9 एंड 3 का एलसीएम कितना आएगा, है ना? और यहाँ भी 9 अगर सेट कर दिया जाए तो सारे फ्रैक्शंस 5 फ्रैक्शंस के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएंगे. इसलिए इसका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन राइट करेंगे एज डिनोमिनेटर 9. इस 2/3 का इक्विवेलेंट फ्रैक्शन राइट करेंगे एज डिनोमिनेटर 9. ओके, यहाँ से क्या करेंगे, 3/3 से मल्टीप्लाई कर देते हैं. 3 to the 6, then after 6 to the 9, यहाँ से 6/9 हो गया. ये बातें समझ में आ रही है? अब आप क्या कर सकते हैं? Yes sir. Yes sir. अब इनको arrange कर सकते हैं ना ascending order. Now. पहले क्या ascending order? Now. On arranging. Now, on arranging in ascending order, अब देखिए यहाँ पे ascending order में can arrange the days in ascending order of the number of pages read by Pooja on each day. बेटा days को arrange करना है, not fractions को. तो fraction के according days को arrange करना है, ठीक है, ascending order में. तो सबसे पहले सबसे कम दिन उसने read किया है, सबसे कम पार्ट कौन से डे को रीड किया है, तो इसके लिए आप फैक्टर्स को कंपेयर करके देख सकते हैं. 1/9 ऑन वेंसडे, सबसे कम उसने वेंसडे को रीड किया है. ओके, तो सबसे असेंडिंग ऑर्डर में रेंज करने के लिए स्मॉल टू बिग राइट करते हैं वैल्यूज को. यहाँ पे सबसे कम की वैल्यू, लीस्ट वैल्यू की बात की जाए, 1/9 है और 1/9 मीन्स वेंसडे. डे के लिए जाते हैं तो वेंसडे. यहाँ इस डे को अरेंज करने पर on arranging the days in ascending order. Wednesday. Firstly Wednesday write करेंगे, then after क्या write करेंगे? Thursday. The Thursday. Friday. Friday. Then after yes, Friday होगा. Yes, Friday भी कम है. Friday की value less than है than Thursday, okay? जो Thursday yes, का जो fraction है वो greater है than Friday, तो यहाँ पे Friday write करेंगे. सबसे ग्रेटर वैल्यू इसमें आपका थर्सडे की है, देन आप लास्ट में आपका थर्सडे राइट किया जाएगा एंड थर्सडे. ऑन अरेंजिंग द डेज इन असेंडिंग ऑर्डर, यहाँ पे राइट कर लेना, हमने ध्यान नहीं दिया, डेज भी राइट कर लेना. On arranging the day in ascending order, okay? Yes, sir. Yes, sir. Now, next point is addition and subtraction of factors. बेटा एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन से पहले ये कॉन्सेप्ट क्लियर कराया जा चुका है. चलिए डायरेक्ट क्वेश्चन पे आते हैं. इसमें क्या होता है, देयर आर टू टाइप्स ऑफ फ्रैक्शंस. एक तो लाइक फ्रैक्शंस को ऐड और सब्ट्रैक्ट करना होता है और अनलाइक. तो जब भी ऐसा कंडीशन होता है कि लाइक को करने के लिए आप क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पे हम एग्जाम्पल से थ्रू आपको समझा रहे हैं.
एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन ऑफ फैक्टर्स. चलिए देखते हैं इसमें क्या करना रहता है एग्जैक्टली. देखिए इसमें मैंने बताया था कि आपको लाइक और अनलाइक फैक्टर्स, दो तरीके के फैक्टर्स को ऐड और सबट्रैक्ट करना होता है. लाइक फैक्टर्स को ऐड करना बहुत इजी होता है. क्या होता है जैसे मान लीजिए यहाँ पे आपको ऐड करना है 2/7 एंड 4/7. यू हैव टू ऐड अप 2/7 एंड 4/7. तो क्या करेंगे यहाँ पे 2/7 एंड 4/7 को ऐड करना है. करें ऐड 2/7 एंड 4/7. तो यहाँ पे आप ऐड करने के लिए प्लस साइन का यूज करते हैं. 2/7 प्लस 4/7. अब यहाँ पे एक ऑब्जर्व कर सकते हैं कि दोनों ही फैक्टर्स कहते हैं लाइक फैक्टर्स है बिकॉज दे हैव इक्वल डिनोमिनेटर. ओके इनके डिनोमिनेटर इक्वल है. सो ऐसे कंडीशन में करते क्या है आपको ओनली डिनोमिनेटर कॉपी कर लिया जाता है जो होता है और न्यूमरेटर्स को ऐड कर देते हैं. जो न्यूमरेटर्स की वैल्यू थी ऐड किए यहाँ पे 7 ऐसे कॉपी कर लेंगे और 2+4 इक्वल टू 6/7. बात समझ में आ रही है? यस सर. सेम एज अगर और भी वैल्यूज होते लाइक फैक्टर 3/8 एंड 4/8 समथिंग 5/8 इनको ऐड करना तो यहाँ पे भी ऐसी 8 कॉपी कर लेंगे बिकॉज दोनों के डिनोमिनेटर सेम है. यहाँ पे 3+5 इक्वल टू 8/8 मींस 1 भी राइट कर सकते हो. सिंपलेस्ट फॉर्म में रिड्यूस करोगे तो 1 ही आएगा. ओके 8 × 1 = 8 दोनों ही फैक्टर्स कैंसिल हो जाएंगे. 1 × 1 = 1/1 चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं. अब बात आती है अगर हमें अनलाइक फैक्टर्स को ऐड करना होता है ये तो लाइक फैक्टर्स को ऐड करना बहुत ही डायरेक्ट हो जाता है. इसमें कुछ थिंक नहीं करना आपको केवल न्यूमरेटर्स की वैल्यूज को उठा के ऐड कर देते हैं. देन आफ्टर जो आपका डिनोमिनेटर होता सेम एज कॉपी कर लिया जाता है. बट अनलाइक फैक्टर्स में थोड़ा डिफरेंट बेस होता है उसको भी देख लेते हैं. Let's say you have to add 2/6 and 4/9. मान लेते हैं 2/6 और 4/9 को ऐड करना है तो इसके लिए क्या करते हैं आप दोनों के डिनोमिनेटर जो हैं उनके एलसीएम फाइंड करेंगे. डिनोमिनेटर के क्या फाइंड करेंगे एलसीएम. ओके एलसीएम. यस बेटा 6, 9 एलसीएम फाइंड करने के लिए हम जानते हैं किसी भी स्मॉलेस्ट नंबर से जो कट होता है तो कट करते रहते हैं इस वैल्यूज को. यहाँ पे 2, 3, 6, 9 का कट नहीं हुआ कॉपी कर लेंगे सेम एज. देन अगेन 2 से कट करेंगे 3 × 3 = 9. देन अगेन अब यहाँ से भी 3 से ही कट करेंगे इसकी कट कैंसिल हो जाएगा तो 1, 1 इतना सा एलसीएम 3 × 6 = 18 यानी एलसीएम इक्वल टू कितना आया 18. 3 × 6 = 18. अब क्या करना है इनके डिनोमिनेटर 18 के आज 18 यानी 18 के इक्वल सेट करना है. तो इसके लिए हमें कैसे करते हैं देखते हैं. 2/6 में किस वैल्यू से मल्टीप्लाई 6 में किस वैल्यू से मल्टीप्लाई कर दिया जाए कि 18 गेन हो जाए. इसके लिए क्या करते हैं आप 6 से यहाँ पे 6 में किससे मल्टीप्लाई करें 18 गेन हो जाए 6 से 6 × 18 होता है. तो यहाँ न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर बोथ में मल्टीप्लाई करेंगे बिकॉज इक्विवेलेंट फाइंड करना हमें. यहाँ पे 4/9 है. आप जानते हो 9 में किससे मल्टीप्लाई कर दिया 18 हो जाए 2 से. यहाँ 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे. दोनों ही फैक्टर्स को हम लाइक फैक्टर्स के फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए ऐसा इक्विवेलेंट फैक्शन राइट कर रहे हैं. ओके
Yes, sir. Yes, sir. 3 to 6. Now 3 to 13. And यहाँ पे बात आ रही है 4 to 8 and 19. अब देखिए यहाँ पे दोनों फ्रैक्शंस किस फॉर्म में आ गए, लाइक फ्रैक्शंस किस फॉर्म में आ गए. सेम आज अब जैसे आपने इससे पहले ऐड किया था ऐसे ही ऐड करेंगे. ऐड करने का वही वे होगा 6/18. नाउ 6/18 प्लस 8/18. इट मींस 18 यहाँ पे सेम आज कॉपी कर लेंगे और 6/8 ऐड कर लेते हैं इक्वल टू 14/18. क्या आ जाएगा आंसर? 14/18. थोड़ा सा सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं, रीड करते हैं उसको कंसेप्ट हमने वाला चीज है, बट आंसर 14/18 होता है. और भी एक एग्जाम्पल, एक तरीका और भी है इसको करने का, कोई जरूरी नहीं ऐसे ही किया जाए, मतलब तरीका वही होता है लेकिन थोड़ा सा इसको और चेंज किया जा सकता है. देखो यहाँ पे क्या करते हैं, लेट्स यू हैव टू ऐड 2/5 एंड 3/10. 2/5 एंड 3/10 को ऐड करना है तो इसके लिए एलसीएम इसका 10 ही होगा. यहाँ 2/5 प्लस 3/10 राइट कर देते हैं और एलसीएम जो होगा यहाँ पे ऐसे कॉपी कर लिया जाता है एज डिनोमिनेटर 10 एलसीएम इसका. ये सेकंड वे है तो दूसरे तरीके से इसको हम सॉल्व कर सकते हैं वो बता रहे हैं. ओके अब यहाँ से क्या करना है, 1/1 करके इनके डिनोमिनेटर से जो फ्रैक्शंस इंडिविजुअल फ्रैक्शंस है उनके डिनोमिनेटर से 1/1 करके इस एलसीएम में डिवाइड करते हैं. आप 5 से 10 को डिवाइड करेंगे तो कितने टाइम जाएंगे, 2 टाइम जाएंगे. 5 2 जा 10 होता है, ये 2 टाइम जाएंगे. देन जो परसेंट आता है उस परसेंट का न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई कर देते हैं, यानी 2 आया था एग्जैक्टली डिवाइड करने पे तो 2 मल्टीप्लाइड बाय 2 हो गया. प्लस 10 से 10 को ही डिवाइड करेंगे तो 1 टाइम जाएंगे, कितने टाइम जाएंगे 1. यहां पे ऑलरेडी आपका न्यूमरेटर में है तो यहां 1 मल्टीप्लाई कर देंगे. 2 to the 4, 3 1 3 प्लस डिवाइड बाय 10 इक्वल टू 7/10 आंसर. यस ये भी एक तरीका है लाइक फैक्टर के फॉर्म में कन्वर्ट ही किए करके हुआ लेकिन वो डायरेक्ट हो जाता. ओके यस सर. अभी से रिमाइंडर जो और भी पॉइंट्स हैं वो नेक्स्ट डे डिस्कस किया जाए बिकॉज टाइम ओवर हो रहा है. ओके तो जो अभी बहुत सारे पॉइंट्स से रिलेटेड है वो डिस्कस किए जाना बाकी है, वो आपका नेक्स्ट किया जाएगा. आप लोग ट्राई करना जो क्वेश्चन आपसे हो सकते हैं कर लेना, नहीं नेक्स्ट जो भी प्रॉब्लम होगी डिस्कस कर लेंगे. ओके यस सर. केवन कर लेंगे. ओके बेटा ट्राई कर लेना. गुड चलिए ठीक है, आज के लिए इतना रहता है, नेक्स्ट मीट करते हैं. गुड बाय एवरीवन. सर गुड बाय. गुड बाय.